दोस्तों कैसे आप लोग, आशा करते हैं अच्छा होंगे। तो दोस्तों आज ये चिकन सूप बनाने को जा रही हूँ एकदम सिंपल तरीके से। तो दोस्तों 100 ग्राम चिकन लिया है और लहसुन है, एक बड़ा मिर्ची है, अदरक है और 2 प्याज हैं। तो दोस्तों फटाफट स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों लहसुन इस तरफ से हम छोड़ेंगे। कम करो सर, पूरा जीरो में। तो दोस्तों यहाँ पर लहसुन छोड़ के हो गया है। बहुत सिंपल तरीके से दोस्तों बनाएंगे। तो दोस्तों इसको आधा इस तरफ से काटेंगे, लंबा लंबा एकदम पूरा पतला। सूप बनाने के लिए बहुत आसानी है दोस्तों, चिकन सूप। तो दोस्तों ऐसा बारीक बारीक काट दिया है और ये इसको घिसेंगे और लहसुन भी इसके साथ ऐसे ही काटेंगे थोड़ा। तो आधा इसको काट दिया मैंने लंबा लंबा, लहसुन को भी अब थोड़ा घिसेंगे तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अभी ठंडी में तो चिकन सूप पीने का तरीका ही और कुछ होता है, इसलिए हम ठंडी में चिकन सूप बना रहे हैं दोस्तों। तो कढ़ाई को रख दिया है, बैठा दिया गैस पे और अभी गैस पे चालू कर दिया मैंने। तेल डाल देते हैं। एक खड़े मसाला है, इसको डाल देते हैं। इसको गरम होने दो दोस्तों और इतना ये फटाफट हम काट लेंगे। मतलब पूरा बारीक भी नहीं कटा, वो खड़े मसाले को थोड़ा ये होने दो। और दोस्तों एक बड़ा सा मिर्ची है, उसको भी डाल देते हैं। इसको दाना अच्छे से निकाल देते हैं दोस्तों। धीरे से निकालना है। तो दोस्तों हम डाल देते हैं। तड़का में पहले ही लगा देते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये लहसुन अदरक है, आधा कूट के आधा ऐसे आके का है। बहुत कम मसाला से बनेगा दोस्तों। तो दोस्तों चलो ये फटाफट कर देते हैं। नमक अनुसार नमक डालेंगे हम। तो दोस्तों चिकन धो के रखा है, दोस्तों चिकन धो के रखा है, चिकन को डाल दिया है।
दोस्तों हम 5 मिनट तक हम ढक के रखेंगे। 2 मिनट हो गया है और अभी पानी डालेंगे। तो दोस्तों करीब करीब 1 गिलास पानी डाला है। दोस्तों अभी ढक के रखेंगे और अच्छे से उसको उबालने देंगे। दोस्तों ढक्कन को निकाल रही हूँ। कितना अच्छा होकर रेडी हो गया दोस्तों। प्याज पूरा हो गया है, सब कुछ बहुत सिंपल इजी तरीके से मैं बना के तो दोस्तों अभी वो चिकन पीस को निकालेंगे और हम छोटा छोटा ये बनाएंगे। तो दोस्तों सभी निकाल दिया और गैस को थोड़ा कम कर देंगे, करेंगे और इसको उबालने देंगे। सूप मसाला है, सूप मसाला को डाल देते हैं। डाल दिया सूप मसाला को और अभी ढक के रखेंगे। और अभी जो चिकन है दोस्तों इसको अच्छे से हम हाथ से निकाल देंगे। तो दोस्तों बहुत गर्म है। तो दोस्तों ढक्कन को निकाल दिया मैंने और अभी चिकन को इतना छोटा छोटा पीसेस कर दिया मैंने हाथ से। कितना अच्छा हो गया है। अभी डाल देते हैं हल्दी को भी, तब इसका रस अच्छे से आएगा। तो दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है चिकन सूप। तड़का पहले ही लगा दिया था और चिकन सूप मसाला भी डाल दिया है। तो अभी वो जो चिकन डाला है उसका अच्छे से तेल जाने, ये मसाला जाने दो दोस्तों। तो ढक के रख देते हैं। तो दोस्तों ढक्कन को निकाल रहे, कितना अच्छा हो गया है। चिकन सूप मसाला भी अच्छे से गया दोस्तों और कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों चिकन सूप बनाने का बिल्कुल आसान ईजी है दोस्तों। हम इसमें कुछ भी सब्जी नहीं डाला है, खाली प्याज और बड़ा मिर्ची डाला है 1 पे दोस्तों। तो दोस्तों एकदम सिंपल तरीके से बना दिया मैंने, कुछ भी नहीं डाला है। अगर मेरे चिकन सूप बनाने का तरीका पसंद हो गया तो दोस्तों आप लोग मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों आज के वीडियो बस बाय, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे। आप लोग भी जरूर बना के पिएगा चिकन सूप दोस्तों।